नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल गुप्ता डेयरी करनाल में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए 17 गायों की वीडियो जो कि साहिवाल नस्ल की गाय है। सभी गायों की आज फुल डिटेल के बारे में बात करेंगे। पहली वीडियो में जो गाय दिखाई दे रही है ये सेकंड लैक्टेशन की गाय है जिसकी मिल्किंग कैपेसिटी 16 लीटर है, जिसकी कीमत हम लोगों ने रखी है 50,000 रुपये, जो कि अभी प्रेग्नेंट है और बच्चा देने में 1 हफ्ते का टाइम बाकी है। स्क्रीन पर दिए नंबर पर आप हमें कभी भी कांटेक्ट कर सकते हैं। ये गाय सेकंड नंबर पर है जो कि दूसरे लैक्टेशन में है। इसकी मिल्किंग कैपेसिटी 18 लीटर है। प्योर साहिवाल जो क्वालिटी होती है गाय की वो सभी लक्षण इस गाय में है। आप देख सकते हैं इस गाय का पुट्ठा, इस गाय की अडर क्वालिटी, बहुत ही सुंदर गाय है। ये छोटे छोटे सींग वाली गाय बहुत ही सुंदर है और इस गाय की कीमत हम लोगों ने रखी है 45,000 रुपये। 3 नंबर पर ये गाय, ये भी सेकंड लैक्टेशन गाय है जो कि अभी 10 दिन में बच्चा देगी। छोटे छोटे सींग वाली गाय, आप अडर क्वालिटी देख सकते हैं, कलर की शाइनिंग देख सकते हैं, इसकी प्योरिटी देख सकते हैं। छोटे छोटे सींग वाली ये गाय बहुत शीतल स्वभाव की है और इस गाय की कीमत 45,000 रुपये रखी गई है। 4 नंबर की ये गाय सेकंड लैक्टेशन है जिसके नीचे बहुत ही सुंदर बछिया है। इसने 1 दिन पहले ही बछिया को जन्म दिया है। अभी 11 लीटर खीस के आसपास है इसका और इसकी दूध देने की क्षमता 15 लीटर की है। इस गाय की भी कीमत हम लोगों ने रखी है 45,000 रुपये। सभी गायों की बहुत कम कीमत रखी गई है। 5 नंबर की ये गाय साहिवाल नस्ल की हाई कैपेसिटी की गाय है जिसकी दूध देने की क्षमता 18 लीटर है। छोटे छोटे सींग वाली ये गाय बड़ी शीतल स्वभाव की है जो कि अभी 10 दिन के अंदर बच्चा देगी। इस गाय की भी कीमत हम लोगों ने रखी है 50,000 रुपये, जो कि इस गाय के हिसाब से बहुत कम है। हमने अपना व्हाट्सएप चैट लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक करके हम लोगों से डायरेक्ट चैट कर सकते हैं। 6 नंबर की ये गाय साहिवाल नस्ल की सेकंड लैक्टेशन की गाय है जो कि अभी प्रेग्नेंट है और अभी बच्चा देने में 15 दिन का समय बाकी है। छोटे छोटे सींग वाली ये गाय बहुत ही ज़्यादा चमक की है। इस गाय की कीमत हम लोगों ने रखी है 45,000 रुपये। इस गाय की दूध देने की जो क्षमता है वो 16 लीटर की है। सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे घंटी के बटन को दबा दें। हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। 7 नंबर की ये गाय सेकंड लैक्टेशन की साहिवाल ब्रीड की गाय है। इस गाय के दूध देने की क्षमता 16 से 18 लीटर के बीच की है। इस गाय की कीमत रखी है हम लोगों ने 50,000 रुपये, जो कि इस गाय के हिसाब से बहुत ही कम कीमत है। बेझिझक आप इस गाय को खरीद सकते हैं। आपके घर तक पहुंचाने की जिम्मेदारी हम लोगों की रहेगी। 8 नंबर की ये गाय फर्स्ट लैक्टेशन में है जिसकी दूध देने की क्षमता 8 से 10 लीटर के बीच में है। इसकी कीमत भी बहुत ही कम 25,000 रुपये रखी गई है। हमारे पास सभी प्राइस रेंज की काउज अवेलेबल है, कोई भी गाय आप खरीद सकते हैं। 9 नंबर की ये गाय सेकंड लैक्टेशन में है जिसने 4 दिन पहले ही एक सुंदर बछड़े को जन्म दिया है। इस गाय की दूध देने की क्षमता 15 लीटर है जिसकी कीमत हम लोगों ने रखी है 50,000 रुपये। 1960 से संचालित गुप्ता डेयरी देश के सभी हिस्सों में साहिवाल गौ की सप्लाई करते हैं। आप भी विश्वसनीय डेयरी से जुड़ सकते हैं। 10वें नंबर की ये साहिवाल गाय सेकंड लैक्टेशन में है जिसने 4 दिन पहले ही एक सुंदर बछिया को जन्म दिया है। इस गाय की दूध देने की क्षमता 17 लीटर के आसपास की है और इस गाय की कीमत बहुत ही कम 50,000 रुपये रखी गई है। आप देख सकते हैं पतली स्किन की ये गाय बिना सींग वाली बहुत ही सुंदर गाय है। आप इसे बेझिझक खरीद सकते हैं। 11वें नंबर पर जो गाय आपको दिखाई दे रही है ये सेकंड लैक्टेशन की साहिवाल नस्ल की गाय है। इस गाय की दूध देने की क्षमता 18 लीटर के आसपास की है जिसकी कीमत
मात्र 50,000 रुपये रखी गई है। आप देख सकते हैं इस गाय की स्किन की चमक, इसका कलर, इस गाय की अडर क्वालिटी और चाल आप देख सकते हैं। बहुत ही सुंदर गाय है ये, और इतनी कम कीमत में इस गाय को कोई भी भाई खरीद सकता है। ये गाय आपकी घर की शोभा को 4 चांद लगा देगी। सभी भाइयों से एक बार और रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में लगे घंटी के बटन को दबा दे, लगातार आने वाली वीडियोस को शेयर करें और लाइक करें, जिससे हमें एक मोटिवेशन मिलता रहे कि हम लोग आपके लिए अच्छी से अच्छी नस्ल की गायों की लगातार वीडियो लाते रहे। आप सभी भाइयों का सदैव प्यार हम पर ऐसा ही बना रहे। सभी भाइयों से एक प्रार्थना है कि वो अपने घर में एक देसी गऊ का पालन जरूर करें, जिससे हमारी जो पुरानी देसी गाय है वो बची रहे, उनका संवर्धन व संरक्षण होता रहे। 12वें नंबर की ये बछिया पहली ब्यात में है, जिसने आज ही एक सुंदर बछड़े को जन्म दिया है। इस बछिया की जो दूध देने की क्षमता है वो 13 से 15 लीटर के बीच की है, और इस बछिया की कीमत हम लोगों ने 50,000 रुपये रखी है। 13वें नंबर की ये साहीवाल गाय साहीवाल की प्योर ब्रीड की गाय है। आप देख सकते हैं इस गाय की कलर, खूबसूरती, हब की क्वालिटी। इस गाय की कीमत हम लोगों ने रखी है 60,000 रुपये। 14वें नंबर की ये गाय साहीवाल की प्योर नस्ल की गाय है। इस गाय ने अपने पहले लैक्टेशन में 16 लीटर दूध दिया है। सेकंड लैक्टेशन में इस गाय से 18 से 20 लीटर की उम्मीद की जा सकती है, और इस गाय की कीमत रखी है हम लोगों ने 58,000 रुपये, जो कि इस गाय के हिसाब से बहुत कम कीमत है। 15वें नंबर पे ये साहीवाल गाय सेकंड लैक्टेशन की गाय है, जिसको बच्चा देने में अभी 20 दिन का टाइम बाकी है। इस गाय की कीमत 55,000 रुपये रखी गई है, जिसकी दूध देने की क्षमता 18 लीटर के आसपास है। आप देख सकते हैं इसकी प्योरिटी, इसकी चाल, इसकी अडर क्वालिटी बहुत ही अच्छी गाय है। 16वें नंबर की ये बछिया साहीवाल की क्रॉस ब्रीड बछिया है, जिसका अभी 16 लीटर दूध तैयार है। ये पहली बार इसने बच्चे को जन्म दिया है। इसकी कीमत हम लोगों ने रखी है 50,000 रुपये। आप सभी भाइयों का धन्यवाद अंत तक वीडियो देखने के लिए। इसी तरह प्यार देते रहे। धन्यवाद।